ऐसा राजा जो था बड़ा अभिमानी, हिरण्याकश्यप कहते थे उसको, नहीं था डर भगवान का जिसको, खुद को वो भगवान से ज्यादा कहता था बलशाली। इसमें था एक ऐसा राजा जो था बड़ा अभिमानी, राजा का बेटा प्रहलाद हर पल करता प्रभु को याद, राजा का बेटा प्रहलाद हर पल करता प्रभु को याद, दिल का था वो सीधा सच्चा, वो तो था एक प्यारा बच्चा। पर हिरण्याकश्यप को नहीं पसंद थी ये बात, बोला छोड़ भगवान की पूजा मेरे पुत्र प्रहलाद। पर प्रहलाद ने राजा की ये बात कभी ना मानी, इसमें था एक ऐसा राजा जो था बड़ा अभिमानी। अपने पुत्र को सबक सिखाने की राजा ने योजना बनाई, और बहुत कुछ सोच उसे अपनी बहन होलिका की याद आई। अपने पुत्र को सबक सिखाने की राजा ने योजना बनाई, और बहुत कुछ सोच उसे अपनी बहन होलिका की याद आई। होलिका को ईश्वर से वरदान मिला था, उसको आग से नहीं कोई खतरा था। होलिका को ईश्वर से वरदान मिला था, उसको आग से नहीं कोई खतरा था। राजा ने होलिका को बोला, प्रहलाद है मेरा बिल्कुल भोला, तू प्रहलाद को ले आग की वेदी पे बैठ, बहन तुझे तो कुछ ना होगा, प्रहलाद को अच्छा सबक मिलेगा। प्रहलाद ने अपने पिता की बात सदा थी मानी, बुआ की गोद में आग पे बैठा फिर भी रहा वो प्रभु का ध्यानी। तभी गूंजी आकाशवाणी, बोला होलिका तू भूल गई, तेरा वरदान खत्म हुआ क्योंकि तूने उसका गलत उपयोग किया। जल गई दुराचारी होलिका उस आग में, कुछ न हुआ प्रहलाद को, रहा लीन वो प्रभु के ध्यान में। कुछ न हुआ प्रहलाद को, रहा लीन वो प्रभु के ध्यान में, रहा लीन वो प्रभु के ध्यान में। तभी से हर साल उसी दिन हम होलिका जलाते हैं, और ऐसा मानते हैं कि उस होलिका दहन में सारी बुराइयां, सारे पाप जलकर नष्ट हो जाते हैं, और अगले दिन बुराइयां और पाप नष्ट हो जाने की खुशी में हम होली का त्योहार मनाते हैं, एक दूसरे को रंग लगाते हैं, मिठाइयाँ खाते हैं, और गले मिलकर बोलते हैं हैप्पी होली।